महम्मद भागामध्ये अशा अनेक शाळा या ठिकाणी बेकायदेशीरपणे आणि अनाधिकृतपणे मुलांकडनं फी घेऊन त्यांच्या भवितव्याशी खेळत आहेत सदर प्रकार काय आहे त्या बाबतीत आम्हाला थोडी माहिती द्या नमस्ते मी वसीम सय्यद राहणारा सय्यदनगर तर माझा पोरो ज्ञानम शाळा शा शिकायला आहे एल के जी ते चौथीपर्यंत शिकत आहे आत्ता पण ते शाळेत शिकत आहे पाचवीला पण तिथं ठेवलं आहे मी पण मी चौथीला असा विचार केला की के माझ्या पोराला काय तरी दुसऱ्या शाळेत टाकावं त्यामुळं मी सरांकडनं दाखला घेतला शाळेचा मला सरांनी सरांचा दाखला नाही देत मी मी तुम्हाला डायरेक्ट रिपोर्ट कार्ड देतो रिपोर्ट कार्डवरून तुम्ही ॲडमिशन करा तर मी रिपोर्ट कार्ड घेऊन करून मी तुम्ही शाळेत गेलो शाळेत जाऊन मी विचारलं सर माझ्या पोराचे ॲडमिशन करायचं आहे तर सरांनी सांगितलं बोल कोणत्या शाळेत येतं मी म्हटलं ज्ञानम शाळेमध्ये माझं पोरगं शिकत आहे तर ठीक आहे बोले तुम्ही अर्ज भरा मी अर्ज भरून दिला तर अर्ज भरताना त्यांनी पा वाचल्यानंतर मला सांगलं त्यांचं सा युडायस नंबर ते सांगा तर म्हटलं सर माझ्याकडे युडायस नंबर नाही आहे तर बोले ह्याच्या रिपोर्ट कार्डवर लिहून येतं तुम्ही सरांना विचारा तुमच्या प्रिन्सिपलला आणि युडस नंबर घेऊन या आणि मी तुमचं पोराचं ॲडमिशन करतो तर मी त्यानंतर तिथून सरळ निघालो आमच्या शाळेत ज्ञानम शाळेमध्ये आलो तिथं सरांना विचारलं कन्न सराला कि सर ऐसा सर बोलना चाला शाणे तो ते मान ली नंबर तुम्हारा देवा लागल तो सर मान अपना यू नंबर तो नहीं है पर बोले एडमिशन हो जाता है तो मतलब सर ऐसा होता नहीं है मुझे ई नंबर मंगाए उसने तो बोले ठीक है बोले मैं तेरे को कल देता हूँ नंबर तो उसने टालम टाल के मेरे को कल दो दिन भगाया तो दो दिन के बाद मैंने उससे बात किया सर मेरा सर वो, वो यू नंबर आप कैसा कर तो बोले अभी स्कूल का यू नंबर छः महीने के बाद मिलेगा तो मैं सर छः महीने के बाद मिलेगा पर एडमिशन तो मेरा सर अभी होने वाला है तो सर ने बोला नहीं बोले अभी नहीं मिलेगा सर छः महीने के बाद बोले मैं सर से बात करता हूँ मैंने बोला ठीक सर सर आप मेरे साथ में चलो प्रिंसिपल से बात करो और मेरा एडमिशन करा दो तो सर बोला ठीक है आऊँगा पर सर कुछ दूसरे दिन आए नहीं तो मैंने सर को बोला सर क्या कर तुमको एडवास नंबर देना है कि नहीं देना है नहीं बोले मैं दूंगा अपन छः नंबर छः महीने के बाद आपको मिलेगा आप जब तक तुम्हारे को तुमको जैसा करने का वैसा करो तो मैंने सर को बोला सर मेरे से क्योंकि मैंने आज तक आपके स्कूल में छोटे से बड़ा मेरा बच्चा हो गया है चौथी तक मेरा वही पाँचवीं के डेमे को दूसरे स्कूल में एडमिशन करना है और वो अच्छे स्कूल में करना है थोड़ा और मैंने आज तक तुम्हारा फीस जो मंगा आपने फीस के कपड़े के पैसे बुक्स के पैसे जो मंगा वो तुम्हारा रेगुलर पैसे भर है अगर पैसे भी कम जाए तुम हमको फोन करके बुला के पैसे हमारे से लिए और मेरा रिपोर्ट कार्ड तुमने जब दिया जब पूरे पैसे भरने के बाद ही रिपोर्ट कार्ड दिया और अभी तुम ऐसा कर रहे हो तो मैंने सर के सर ने मुझे बताया बेटा अभी फिलहाल में ये होने वाला नहीं है और जो आएगा छः महीने के बाद आएगा तो मैंने बोला सर मैं अभी तुमको बोल के जा रहा हूँ अगर मेरे बच्चे का एडमिशन नहीं हुआ तो मैं तुम्हारे ऊपर कार्रवाई करूँगा मेरे को जहाँ जाना है मैं वहाँ जाऊँगा तो मेरे को बोले ठीक है बोले तो मैं कुछ बोला नहीं मैंने निकल के चले आया उधर से तो मैं जाने के बाद मैं बोला सर जाने के बाद मेरे एक दोस्त थे दोस्त से बात किया तो दोस्त ने बोला ठीक है सर से बात करेंगे एक बार तो मतलब सर ने बोला सर ने बोला अभी तरह कुछ एडमिशन होने वाला नहीं किधर और मैं तो वो छः महीने के बाद जो तेरा यू डी नंबर मांगता है वो छः महीने के बाद दूंगा पर आज तक जब तक इसके पहले भी पा छः महीने पहले भी एक स्कूल ने उनके ऊपर कार्रवाई की थी तो मेरा बच्चा आठ दिन स्कूल नहीं जा रहा था पर हमें वो बाद में पता चला कि उसका भी यू नंबर नहीं स्कूल नहीं बांध काम स्कूल का रजिस्टर नंबर नहीं है पूरी अनलीगली चलती है वो हिसाब से वो स्कूल नौ दिन मेरा बच्चा घर में बैठ के था पर सर ने बाद में क्या करने के बाद चालू करे था और वही दिन वापस अभी लाए और फिर बाद में मैंने अर्ज किया सर को कोलके अर्ज किया म्हणजे सर मला अर्ज तो सर सरने बोला ठीक आहे आपको जो करणार हो करू बोला हा सर्व अन्याय झाल्यानंतर तुम्ही नक्की पुढं भूमिका काय घेतली शिक्षण आयुक्तीला अर्ज केला एक शिक्षण अधिकाराला अर्ज केला महानगरपालिकेला पुणे महानगर अर्ज केला असे तीन अर्ज करून मी सबमिट करून आलो पोस्ट घेऊन आलो तिथं मला सर एक भेटले होते सरांनी सांगितलं तुम्हाला आजचा ॲक्च्युली तुमचा मुलगा आता किटल शिकत आहे म्हणजे माझं माझा मुलगा तिथंच आहे मी तिथं ठेवला आहे पण सर आता ह्याच्यानंतर माझा मुलगा परत शिकणार का नाही शिकणार मला माहीत नाही हे अर्ज अर्ज केल्यानंतर ते सरचं बेविट माझ्या परोबर कसं राहील ते मला माहीत नाही त्यामुळं मी अर्ज यासाठी केला आहे की के माझं मुलाचं भविष्य चांगलं होवा ह्याच्यानंतर जे पुले जो बाकीचे मुले जे शाळेत आहे ते त्यांना पण इन्साफ भेटावा मिळायला पाहिजे पॅरेंट्सपक्ष याही बिन विनंती आहे विनंती आहे जो बी आहे मैं बताना चाहता हूँ कि पेरेंट्स लोग लो स्कूल में जाके पूरे तहकीक करें तहक़ीक करके पूरे पू करके बताए कि अपना बच्चा लीगल स्कूल में जा रहा है या अनलीगल स्कूल में जा रहा है जा वो जाके बाद में मैं प्रशासन को कहना चाहता हूँ सरकार को कहना चाहता हूँ कि जिधर जितने भी पुणे शहर में स्कूल है जो अनलीगल स्कूल है उस पर तात्कालिक कार्य कार्रवाई करें और उनको बताए कि अपने बच्चे लीगल स्कूल में जा रहे हैं कि अनलीगल स्कूल है कि पूरे पुणे शहर में पूरे पैर सब को जितने भी गरीब गोर गरीब है हमारे जो चाहने वाले हमारे गोर गरीब जो हम जो भाजीपाला रिक्शा चला के जो करते हैं मैं भी रिक्शा चलाता हूँ रिक्शा चला के जो बच्चे पढ़ाते हैं तो अच्छे स्कूल में जाना चाहिए और बेनिफिट अच्छा बच्चे बच्चे लोग को अच्छा बेनिफिट मिलना चाहिए मैं प्रशासन को कहना चाहता हूँ सर कि जो पुणे शहर में जितने भी स्कूल है अनलीगली उस पर तत्कालिक कार्रवाई हो और जो हम मेरे जैसे मेरे जो मेरे बच्चे के जैसे जो बच्चे पढ़ रहे हैं अनलगिल स्कूल में उनका कहाँ कहाँ तभी उनको बेनिफिट मिले अच्छे स्कूल में उनका प्रमोशन हो जो पुणे शहर में अनलगिल स्कूल है उस पर तत्कालिक प्रशासन की कार्रवाई हो जो हमारे स्कूल में जो बच्चे पढ़ रहे हैं पुणे शहर के जो बच्चे पढ़ रहे हैं अनलगिल स्कूल में उन्हें इंसाफ मिले और ये मेरे प्रशासन को दिल से तय दिल से कहना चाहता हूँ कि उन पर तत्कालिक कार्रवाई करके बच्चे लोक इंसाफ दे पुणे शहरामध्ये अनधिकृत्या आणि बेकायदेशीरपणे ज्या शाळा शा चालवत आहेत अनलिगली शिक्षण देत आहेत अशा सर्व विद्यार्थ्यांवर जो अन्याय होतो आहे या चॅनलच्या माध्यमातून मी सांगतो आहे की त्यांना न्याय मिळायला पाहिजे प्रशासकीय अधिकारी असतील पुणे महानगरपालिकेचे मनप्पाचे शासन शाळेचे प्रशासकीय अधिकारी असतील त्या सा त्या सर्वांना या चॅनलच्या माध्यमातून सांगू इच्छितो की आपण बेकायदेशीर शाळांवर तत्कालीन कारवाई करावी आणि ह्या सर्व मुलांना न्याय द्यावा विद्यार्थी आणि पालक यांना संबंधित प्रशासकीय विभागाने सामाजिक न्याय देऊन त्यांच्यावरील अन्याय दूर करावा मी पत्रकार मुकेश वाडकर संघनायक न्यूज हडपसर पुणे